चीज़ नान और क्या नाम है तंदूरी चिकन वो आ गई है। गाइस आज हम जा रहे हैं नमक मंडी कश्मीर का आप हमारे साथ रहिए। हमारे साथ है ये चीज आज हम जा रहे हैं कश्मीर का नमक मंडी। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय फर्स्ट ब्लॉग। तो गाइस आज हम अपने बहुत प्यारे भाई मेरे कज़न्स हैं उनके साथ हम खाना खाने निकले हैं बाहर। तो आज हम नमक मंडी क्या नाम है इसका? चस्का नमक मंडी तंदूरी चस्का। हाँ, तंदूरी चस्का नमक मंडी अल मशहूर करीम ब्लॉग वाले पे आए हैं। तो आज हम उनकी ये सब्जी ट्राई कर रहे हैं। खाना इज टू गुड, बहुत अच्छा खाना है। बात तो सही है दौड़ना तो पड़ता है। तो आप सब ये देख सकते हैं, ये हमारे बहुत ही प्यारे भाई अहमद, ये अब्दुल्ला हैं जो चावलों के शदाई हैं, और ये मानी भाई की जो सॉसेज अच्छी हैं। तो ये हम आपको रिव्यू करके बता रहे हैं। ये नमक मंडी आप इधर आए तंदूरी चस्का पे, बहुत ही मज़े की इनकी जो। तो गाइस आप इसकी जो फेमस डिश है ना चीज़ नान और क्या नाम है तंदूरी चिकन वो आ गई है, उसका मैं आपको रिव्यू करके दिखाता हूँ। आप ये देख सकते हैं इनका स्पेशल चीज़ नान है और ये तंदूरी चिकन है जो कि रेड कलर का है। ये इनके साथ सॉसेस हैं। अभी हम जो सब्जी का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। जैसे ही सब्जी ख़त्म होती है तो फिर हम आपको इसका टेस्ट बताते हैं। आप ये चेक करें, इनका चीज़ नान और ये तंदूरी चिकन है, बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है, जो कि हम अभी खा के आपको बताएंगे इसका टेस्ट कैसा है। ये देखें, ये चीज़ आप देख सकते हैं। चीज़ नान और ये ज़बरदस्त। तो बोतल आ गई है। कि सबका रिव्यू कैसा है। तो जी मानी भाई, तो आपको ये चीज़ नान कैसा लगा? टू गुड, नान बहुत यम्मी है, बहुत चीज़ी है। और अब्दुल्ला मज़ेदार। अहमद आपको कैसा लगा? इससे अच्छा कोई नहीं। तो गाइस आप सब भी यहाँ पे आकर ट्राई करें। ये तंदूरी चस्का करीम ब्लॉक के करीब, बहुत ही ज़बरदस्त इनका चीज़ और तंदूरी चिकन है। आप सब ट्राई करें और अपना रिव्यू मुझे शेयर करें इनके साथ। हम सबको तो बहुत मज़े का लगा है, आप भी आएँ। थैंक्स, लव यू।